सो हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम 3 कंपैरिजन देखेंगे। 3 स्काई शॉट्स हैं हमारे पास। एक है बेला, दूसरा है डॉग फाइट और तीसरा है कैक्टस रेन। तो देखते हैं कि आपको कौन सा अच्छा लगता है। सो रिप्रैप का वीडियो आ चुका है। थंबनेल पर क्लिक करके वीडियो जाके देख सकते हैं। थैंक यू। पिक्सल का वीडियो आ चुका है। थंबनेल पर क्लिक करके वीडियो जाके देख सकते हैं। थैंक यू।